Hey, welcome everybody. Busy marriage again with another video. भाई सॉरी मैं ऐसे दिखा रहा हूँ वीडियो, लेकिन क्या करूँ। भाई अभी 6 लोग और बचे हैं, चिकनिया हो जाता है। चिंता ना करो भाई, चिकनिया हो जाएगा मेरा। और भाई एक बात सुन लो, मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों से, मैं किसी में लाइक नहीं करने वाला हूँ। जो पार्टिसिपेट करने के लिए बहुत जल्दी से आ गए। एक साथ मुझे पता नहीं है। देखो भाई एक बंदा है सामने, बहुत से लेडीज है सामने, मन्ने मार ना पाए, मन्ने ना मार पाए। अबे किधर से मार रहा है तू? इसको बता दिया तेरे। पेड़ के पीछे बैठ जाओ मैं। पूरी एनर्जी चाहिए अभी, बस एनर्जी और कुछ नहीं चाहिए। एनर्जी दे दो भाई, एनर्जी के सिवा और कुछ नहीं चाहिए। जो भी है भाई सब कुछ अभी खा लेंगे। अभी पूरी एनर्जी चाहिए। लास्ट बंदा बचा है, हमको उसे मारना है। चिकन डिनर तो करना ही, लेकिन बंदा किधर है? बात ये है कि बंदा किधर है। अबे स्किल विना चिकन है भाई। क्या था क्या था चिकन डिनर भाई, चिकन डिनर।